ओम शांति। एक बहुत ही गहरी बात अगर हम सभी ख्याल रखें, आयुर्वेद के सूत्र अनुसार, और वाग्भट जी ने जो 7000 सूत्र हमें आयुर्वेद में दिए हैं, साथ ही होम्योपैथी के भी जो प्रिंसिपल्स हैं उसके अनुसार भी हमारे शरीर का ऑटो इम्यून सिस्टम जो है, हमारे शरीर के अंदर जो एक प्रतिरोधक क्षमता है और सेल का डिफेंस मैकेनिज्म है, उसमें बुखार होना, सर्दी खांसी होना, ये अच्छे स्वास्थ्य के लक्षण माने जाते हैं। आज से बहुत सदियां पहले जो हमारे पूर्वज हुआ करते थे या जो बड़े थे, बुजुर्ग थे, वो कभी भी जब ये छोटी छोटी प्रॉब्लम्स उनको आती थी, वो इस तरह से पैनिक नहीं होते थे। वो जल्दी से हॉस्पिटल या डॉक्टर्स के पास नहीं भागते थे। वो रेस्ट करते थे और घर में ही अपना उपचार करना उचित समझते थे। लेकिन आज जैसे जैसे मेडिकल साइंस का विस्तार भी होता चला गया और हम भी कहीं कहीं इम्पेशेंट होते चले गए, हमें लगता है अगर बुखार आया है तो तुरंत ठीक करना चाहिए, जुकाम, सर्दी, खांसी कुछ हुआ है वो तुरंत ठीक करना चाहिए। लेकिन उसको तुरंत ठीक करने के चक्कर में हम ये भूल गए कि ऐसा करने से हम अपने ही शरीर का इम्यून सिस्टम स्लो डाउन कर देते हैं। हमारा शरीर का जो प्रतिरोधक क्षमता है, जो डिजीजेस से फाइट करने की क्षमता है, हम उसको खत्म कर देते हैं या उसे कम कर देते हैं, और हमारा ही अपना जो एक बॉडी का डिफेंस मैकेनिज्म है वो पहले से कहीं ज्यादा खराब हो जाता है। तो इस बात को समझते हुए, आयुर्वेद और होम्योपैथी और नेचुरल लाइफ साइंसेस को समझते हुए, हम अपने मन में पहले ये बात बिठाएं कि सर्दी, खांसी, जुकाम, बुखार आज से नहीं, आज से सदियों पहले से चलता आ रहा है। एक तंदुरुस्त व्यक्ति, अगर आप होम्योपैथी और आयुर्वेद के गहरे सागर में उतर जाएं और पढ़ने लगें, वाग्भट जी को, चरक, सुश्रुत, निघंटू, अगर ये सारी चीजों को आप पढ़ें, हैनेमन को पढ़ें, उनके प्रिंसिपल्स को पढ़ें, तो आप देखेंगे कि इन छोटी छोटी फर्स्ट लेयर की डिजीजेस को ठीक करना, तुरंत ठीक करना और सप्रेसिव ट्रीटमेंट लेकर के ठीक करना उचित नहीं माना जाता है। ऐसा करने से हम स्वस्थ नहीं बल्कि रोगी होते चले जाते हैं। तो आज के सिनारियो में जब भी किसी को सर्दी, खांसी, जुकाम, बुखार हो रहा है तो एकदम से हम पैनिक हो रहे हैं, एकदम से लोग पैनिक हो जाते हैं और एकदम से मन में पहला ख्याल ही क्या आता है, कहीं ये कोविड तो नहीं है। तो कृपया करके ऐसा नहीं सोचें। अपने आप को और अपने परिवार वालों को, अपने फ्रेंड सर्कल में सभी को ये अवेयरनेस दें। बैक टू भारत, अपने भारत की परंपरा, अपने भारत का जो एक इतनी बड़ी विशाल धरोहर है, हमारा देश सबसे ज्यादा स्वस्थ था, है और रह सकता है। सिर्फ जरूरत है उन सिद्धांतों को दोबारा याद करने की, उन्हें स्मरण करने की और फिर से अपने आप को याद दिलाने की कि इस बॉडी में परमपिता परमात्मा ने, ईश्वर ने एक बहुत बड़ा इतना अच्छा डिफेंस मैकेनिज्म तैयार किया है जो शायद ही कोई आर्टिफिशियल मशीन में ऐसा हो। तो जब हमारी बॉडी में इनबिल्ट सिस्टम इतना स्ट्रांग है तो क्यों नहीं हम उसे अपना काम करने देते। तो जाने, इसको पहचाने और समझें कि कुछ भी प्रॉब्लम हो, पैनिक नहीं हो, आराम से रहें, अपने आप को रिलैक्स रखें, शांत रहें और घर में ही रहकर अपना इलाज करें। अपने चिकित्सक स्वयं बने। हम चाहते हैं कि आज हर घर में एक चिकित्सक तैयार हो। वो एक चिकित्सक खुद को भी ठीक रखे, अपने पूरे परिवार को ठीक रखे। जब ऐसा होने लगेगा तो धीरे धीरे ये संसार हमें फॉलो भी करेगा, पूरा विश्व फॉलो करेगा और साथ ही हमारा देश, ये जो भारत है, ये स्वर्णिम भारत बन जाएगा। तो आइए इस लहर में साथ जुड़ें, अपना ध्यान स्वयं रखें और सर्दी, खांसी, जुकाम, बुखार जैसे फर्स्ट लेयर की डिजीजेस को, बल्कि हम इसे डिजीज भी नहीं कहना चाहेंगे, ये तो हमारा एक डिफेंस मैकेनिज्म है जो कि हमारे शरीर को, हमारे बुद्धि को, हमारे मन को और हमारी लाइफ को और सशक्त करता है। तो इसके साथ इसको समझते हुए इस लहर में जुड़ें और परिवर्तन करें, अपने आप को भी, अपने वायुमंडल को भी, और ऐसे ही परिवर्तन होते होते एक दिन हम सभी नॉर्मल बैक टू लाइफ आ जाएंगे। थैंक यू। ओम शांति। अपना ख्याल रखें और अपने चिकित्सक स्वयं बने।